हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, प्रणाम, नमस्ते। आप सभी कैसे हैं? आशा करते हैं आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपने अपने कामों में व्यस्त होंगे। तो आप सभी का हमारे एक न्यू ब्लॉग वीडियो में स्वागत है। तो जैसा कि कल वाले ब्लॉग वीडियो में आप सभी ने देखा कि हम दोनों का तबीयत नहीं सही था, तो अभी ठीक है। फिलहाल दोनों लोग का तबीयत पहले से बेटर है कल से। तो अभी दवा खाए थे, कल लाए थे शाम को, दवा खाए थे, थोड़ा ठीक है। लेकिन चल रही हूँ मैं दोस्तों, काढ़ा बनाऊंगी और फिर उनको दूंगी, क्योंकि काढ़ा सबसे ज़्यादा अच्छा रहेगा हम लोग के लिए। तो काढ़ा बनाऊंगी, उसके बाद काढ़ा बनाने के बाद आप सभी को भी, चलिए काढ़ा का जो है, काढ़ा जैसे बनाते हैं आप सभी को भी दिखाती हूँ मैं कैसे काढ़ा बनाती हूँ। और आप सभी भी इस काढ़े को ज़रूर ट्राई करिएगा, क्योंकि ये काढ़ा बहुत ही फ़ायदेमंद है सेहत के लिए। आप चाय के बदले में काढ़ा भी डेली पी सकते हैं, ऐसा है वो। तो चलिए आप सभी को मैं दिखाती हूँ कि मैं कैसे वो काढ़ा बनाती हूँ, और फिर पतिदेव को टेस्ट कराऊंगी काढ़ा। वैसे काढ़ा कड़वा ही लगता है, लेकिन बहुत ही फ़ायदेमंद होता है हमारे लिए। चाय से तो अच्छा ही होता है वो। तो मैं चल रही हूँ काढ़ा बनाने। तो आप सभी को मैं काढ़े का रेसिपी, जो भी बोल सकते हैं, काढ़े की रेसिपी या फिर काढ़ा जो भी है, तो आप सभी को दिखाती हूँ और आप सभी के साथ शेयर करूँगी, और आप सभी भी ज़रूर ट्राई करिएगा। तो चलिए बनाते हैं। ऐसे ही हमारे वीडियो में कंटिन्यू बने रहिए आप सभी। तो दोस्तों देखिए, पानी गर्म हो रहा है, इसमें डालेंगे गुड़, ये देख सकते हैं गुड़ है, इसको इसमें गुड़ डाल देंगे। ज़्यादा इसको मीठा नहीं बनाते हैं, हल्का ही मीठा रहता है। इसमें गुड़ डाल दिए और इसमें दोस्तों डालेंगे चाय पत्ती। इसमें दोस्तों देखिए है चाय पत्ती डालेंगे, देख सकते हैं चाय पत्ती है। चाय पत्ती डाल दिए, और ये देख सकते हैं दोस्तों अदरक मैंने डाला है। और ये देख सकते हैं गिलो है, गिलो इसको बोलते हैं हम लोग के इधर। आपके इधर क्या बोलते हैं नहीं पता मुझे, लेकिन हम लोग के इधर गिलो बोलते हैं। इसको इसमें काट लेंगे और ये सब, और इसमें तुलसी माता का पत्ता डालेंगे। देख सकते इतना सारे तुलसी माता का पत्ता है, इसमें डाल के कूट लेंगे। और दिखाती हूँ, ये देख सकते तुलसी माता का पत्ता, इसमें थोड़ा ऐसा खड़ा डाल देंगे और थोड़ा इसमें डाल के कूट लेंगे। और दोस्तों डालेंगे इसमें ये देख सकते हैं इलायची डालेंगे 2, और ये मिर्च डालेंगे। और दोस्तों इसमें थोड़ा हल्दी डाल देंगे। ये जो शरीर का दर्द होता है ना, वो हल्दी खींचता है, ये हल्दी डाल देंगे। और नमक डालेंगे इसमें, और इसमें थोड़ा नमक डालेंगे, देख सकते हैं नमक डालेंगे। अब इसको खौलाएंगे, तब तक इसको कूट लेती हूँ, उसको भी डाल के इसमें खौलाना है। तो दोस्तों देख सकते हैं ये कूट ली हूँ मैं ये सब चीज़ों को, और इसको इसमें डाल देती हूँ, और इसके साथ ये पकेगा। और इसमें अजवाइन भी डाल सकते हैं, अजवाइन, और बहुत सारी चीज़ें डाल सकते हैं, लेकिन फ़िलहाल ये है नहीं यहाँ पे। जितना है मैं जितना बनाती हूँ मैं वैसा आप सबको दिखा दे रही हूँ। और जो चीज़ है वो चीज़ दिखा दे रही हूँ, जो चीज़ें नहीं है वो चीज़ों को क्या बताऊँ। फिलहाल ऐसा भी बना के आप सब पी सकते हैं, जितने मतलब जैसा आपके पास रहे
जितना सामान रहे वैसे बना के पी सकते हैं आप। और सबसे इम्पोर्टेंट इसमें गुड़, हल्दी सबसे ज़्यादा है। और इसमें दोस्तों थोड़ा अजवाइन डाल देती हूँ, क्योंकि मेरे पास अजवाइन है। देखती हूँ कि डर उसके बाद डाल देती हूँ। और देखिए खोल रहा है। देख सकते हैं दोस्तों कैसे खोल रहा है पूरा एकदम। अब देखिए लगभग हो ही चुका है। अब इसको पीने के लिए दूंगी उनको। और ये देखिए दोस्तों मैंने मनी प्लांट लगाया था पौधा, देख सकते हैं कितना बड़ा हो गया है, बहुत ही बड़ा हो चुका है। और ये देख सकते हैं हमारे यहाँ का मौसम, दिखाती हूँ। देखिए कितना अच्छा है, मस्त एकदम लग रहा है ना। ये देख सकते हैं नीचे। अभी देखिए मनी प्लांट का पौधा बहुत ही प्यारा है, बहुत बड़ा हो गया है। जब मैं लगाई थी तो 2 पत्ती का था, अभी एकदम बड़ा हो गया है। तो चलिए दोस्तों काढ़ा को छान लेते हैं। और देखिए भैया गिर गया। इतना और बचा दिए हैं, एक बार और पी लेंगे। तो चलिए दोस्तों लेके चलते हैं। ये देखिए मोबाइल देख रहे हैं। थैंक यू सो मच। काढ़ा आप बताइए टेस्ट करके कैसा है। थैंक यू सो मच। टेस्ट करके बताइए कैसा है। जल रहा है बहुत। बहुत नहीं होगा, थोड़ा होगा, देखिए। सही है, टेस्टी। ज्यादा मीठा नहीं हुआ है। नहीं, बहुत परफेक्ट, बिल्कुल तुम्हारी तरह टेस्टी। तो दोस्तों काढ़ा का जो मैंने काढ़ा आप सभी से शेयर किया, जरूर बना के ट्राई करिएगा, क्योंकि सर्दी जुकाम के लिए बहुत ही ज्यादा अच्छा होता है। और ये देख सकते हैं इनको मैंने बना के दिया है काढ़ा, और जो बचा है थोड़ा सा मैं भी चल रही हूँ पीऊंगी। और ये अपना मतलब पी रहे हैं। तो आप सभी जरूर ट्राई करिएगा। और आप सभी मेरा वीडियो पूरा देखिए। और आप सभी को मेरा वीडियो अच्छा लगता हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए। और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग वीडियो में। ऐसे ही हमारे वीडियो में हमें सपोर्ट करते रहिए, आते रहिए आप सभी। और ये देख सकते हैं इनका स्माइल। दोस्तों मुझे काढ़ा के साथ में एक दिल, मतलब काढ़ा के साथ में एक दिल इधर से मिला है और दूसरा दिल इधर से। तो चलिए दोस्तों बस ये ब्लॉग वीडियो यहीं तक रखते हैं, फिर मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी को बाय बाय, खुश रहें, मस्त रहें, स्वस्थ रहें। लव यू दोस्तों, बाय बाय।